राजस्थान में शुक्रवार से तेज बारिश का दौर शुरू हो सकता है। कोटा, भरतपुर, जयपुर और उदयपुर संभाग के कई जिलों में शुक्रवार शाम को भारी बारिश होने की संभावना है। इससे पहले गुरुवार रात भरतपुर, धौलपुर क्षेत्र में भी हल्की बारिश हुई। बीते 24 घंटे के दौरान सबसे ज्यादा बारिश बांसवाड़ा जिले के सलोपट में 92 mm रिकॉर्ड की गई है। जयपुर में सुबह से काले बादल छाए हुए हैं, तेज हवा चल रही है। मौसम की यही स्थिति भरतपुर, दौसा, सवाई माधोपुर, अलवर, कोटा समेत अन्य जिलों में भी है। जयपुर मौसम विभाग ने शुक्रवार को इन जिलों में हल्की और मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना जताई है। गुरुवार रात डूंगरपुर, बांसवाड़ा क्षेत्र के कुछ हिस्सों में अच्छी बारिश हुई। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमा से लगे क्षेत्र में एक कम दबाव का सिस्टम एक्टिव है। मानसून की ट्रफ रेखा पूर्वोत्तर अरब सागर से गुजरात, दक्षिणी राजस्थान और पश्चिमी मध्य प्रदेश से गुजरात हूथी सिस्टम के क्षेत्र से जुड़े साइक्लोन सर्कुलेशन तक फैली है। इसी के प्रभाव से पूर्वी राजस्थान के भरतपुर, जयपुर, कोटा संभाग और दक्षिण राजस्थान में उदयपुर संभाग के जिलों में अगले कुछ दिनों तक बारिश की गतिविधियां चलती रहेंगी।